अच्छा, शॉर्ट्स वीडियो के अंदर जो है प्राइम कंपनी के वॉशर लेकर आए हैं, वो जर्मन कंपनी के, ठीक है। गूगल पे डाल के चेक कर लें, प्राइम कंपनी है, बाकायदा इंटरनेशनल ब्रांड होता है ये। अच्छा, इसके साथ सादा पाइप नहीं मिलना आपको, हाइड्रोलिक पाइप मिलना। सादे पाइप में जो है सुराख हो जाता है, हाइड्रोलिक पाइप जो है ना प्रेशर बर्दाश्त कर लेता है। शैम्पू की बोतल, फिल्टर वगैरह ये सामान आपको इसमें मिलना है। अच्छा, तमाम ऐसे। अच्छा, ये गन भी लोकल गन नहीं है, ये किसी भी वॉशर में नहीं आती है। अच्छा, ये चेक करें, प्राइम कंपनी का। अच्छा, 100% कॉपर है, ना चाइना कॉपर ना सिल्वर के ऊपर कॉपर का पानी चढ़ा हुआ, प्योर कॉपर है। कॉपर नहीं हुआ उठा के यहाँ देके चले आना, मुझे वापसी रेट लगा रहा हूँ 15,000 रुपए का। 15,000 रुपए के अंदर प्योर प्राइम कंपनी का कॉपर वंडी का 100% गारंटी है। मेरे पास मेरा माल है, किसी के पास नहीं मिलेगा। कैश ऑन डिलीवरी पूरे पाकिस्तान के अंदर है। एड्रेस बताता चलूँ, मेरी जो शॉप है कराची के अंदर है, कराची शेरशाह क्वालिटी गोदाम, शॉप नंबर C5। मेरा व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्द से जल्द रब्ता करें।